गुड आफ्टरनून स्टूडेंट्स। अभी तक हमने क्या किया? अभी तक हमने लेटर्स किए, स्मॉल लेटर्स हमने स्टार्ट कर दिए, लेकिन उसके साथ साथ हम क्या करेंगे? वी विल डू द साउंड्स ऑल्सो। हम क्या करेंगे? साउंड्स। तो आज हम पहले उसके साउंड्स देखेंगे, ठीक है? आज हम उसके पहले साउंड्स देखेंगे। आप जो ये ABCD है जो हम बोल रहे हैं ना, ABCD है ना, तो उसके साउंड्स भी होते हैं। तो हम ABCD के साथ हम साउंड्स भी करेंगे और ABCD भी करेंगे, लेकिन आपको कैसे बोलना है? आपको बोलना है साउंड्स में। कैसे बोलना है? साउंड्स में बोलना है, ठीक है? तो हम स्टार्ट करते हैं आज का। तो पहले हम डेट देखते हैं। आज की डेट कौन सी है? विच डेट इज टुडे? 16th September 2020 एंड डे इज वेडनेसडे, WEDNESDAY, वेडनेसडे। ओके, तो हम देखते हैं पहले। तो आपको दोनों लिखना है, लेकिन बोलना है साउंड्स में, राइट? ए साउंड ए, बी साउंड ब, सी साउंड क, डी साउंड ड, ई साउंड ए, अगेन ई साउंड ए, F sound F, again A sound A, B sound B, C sound K, D sound D, E sound E, F sound F, again A sound A, B sound B, C sound K, D sound E sound E, F sound F, A sound A, B sound B, C sound K, D sound E sound E, F sound F। तो आपको ये पूरा पेज ऐसे ही लिखना है ना? ये बोल के आपको लिखना है। अगेन A sound A, B sound B, C sound K, D sound T, E sound E, F sound F। तो सेम वे आपको फॉलो करना है, ठीक है? ओके, तो ये पूरा पेज लिखने के बाद हम क्या करेंगे? वी विल लर्न द न्यू लेटर, दैट इज द G। G sound G, G sound G, G sound G। This is अपर केस G, लोअर केस G। G से कौन सा लेटर्स होते हैं? G से वर्ड्स होते हैं G for girl, G for God, G for gift, G for guitar। उसके सिवा भी बहुत सारे वर्ड्स होते हैं, है ना? अगेन G for girl, G for God, G for gift, G for guitar। G sound G, G sound G, G sound G। तो आपको ये याद रखना है, साउंड्स आपको याद रखने हैं। G sound G, ओके? नाउ वी विल गो द फर्दर। हम आगे जाएंगे। तो G कैसे करना होता है वो हम देखते हैं। पहले लाइन देख ले। टॉप लाइन, फर्स्ट मिडल लाइन, सेकेंड मिडल लाइन एंड बॉटम लाइन। अगेन टॉप लाइन, फर्स्ट मिडल लाइन, सेकेंड मिडल लाइन एंड बॉटम लाइन। तो हम ये स्मॉल वाला G करेंगे। इट विल बी स्टार्ट फ्रॉम द फर्स्ट मिडल लाइन, है ना? वो फर्स्ट मिडल लाइन से स्टार्ट होगा। पहले देख लेना कैसे करना होता है, और सेम फॉर्मेशन फॉलो करनी है, ठीक है? सेम फॉर्मेशन फॉलो करनी है। अगेन देखो, इट विल बी स्टार्ट फ्रॉम द फर्स्ट मिडल लाइन, मेक अ सेमी सर्कल, टच टू सेकेंड मिडल लाइन, go up, come down with the standing line, touch to bottom line and make a monkey tail। तो सेम वे आपको वही फॉलो करना है। अगेन स्टार्ट फ्रॉम द फर्स्ट मिडल लाइन, गो अप, टच टू, अगेन फर्स्ट मिडल लाइन, ऐसे राउंड बना के मेक अ स्टैंडिंग लाइन एंड मेक अ मंकी टेल। स्टार्ट फ्रॉम द first middle line, touch to second middle line, go up,
touch to first middle line, make a standing line and monkey tail. So this way you have to follow. ये है वो आपको फॉलो करना है, ठीक है। ये पूरा पेज जी साउंड ग का करना है। ये देखो, ये ऐसे ही आपको फॉलो करना है, फिर आप ऐसे मत करना, दिस इज नॉट वे टू लर्न। और मम्मी करवाए तो भी आप मना कर देना कि ऐसे करना नहीं है, ठीक है। तो ये ऐसा नहीं जाएगा, ये ऐसे ही जाएगा। अगेन ये ऐसे ही जाएगा, ठीक है। तो वही आपको फॉलो करना है। किसी किसी के है वो फॉर्मेशन गलत होते हैं और अलग प्रकार से करते हैं, तो इट विल बी नॉट अलाउ, तो वैसे नहीं जाएगा, ओके। तो you have to do this work today. Thank you.